नमस्कार दोस्तों। इस समय कोरोना के साथ साथ एक और नई बीमारी वायरल फीवर बहुत चारों तरफ फैला हुआ है। मैं खुद पिछले 7 दिनों में से बीमार पड़ी हूँ। इसलिए मैं आज सोची कोई रेसिपी खाने की रेसिपी नहीं, एक काढ़ा की रेमेडी मैं बताऊँ जो घर में आप बना के मुझे जो फ़ायदा मिला है वो आपको भी मिल सकता है। तो इस काढ़े की वीडियो मैं थोड़ा सा अपलोड कर रही हूँ। ये बहुत फ़ायदेमंद है। आपको सर्दी खांसी बुखार, छाती पे कफ जमा हुआ होगा तो उससे भी बहुत फ़ायदा मिलेगा। मुझे खुद को बहुत फ़ायदा मिला है। तो देख लीजिए, मैं इसमें पूरे जितना इंग्रेडिएंट्स लगता है सब कुछ मैं लिख के दे रही हूँ। इस काढ़ा को बनाइए और अपने को स्वस्थ रखिए। धन्यवाद।